औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और मौजू है हमारा आज का जी कि सर्दियों के लिए खांसी का शरबत घर पर कैसे तैयार करें। दोस्तों, अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, सर्दियां अपने साथ बहुत सारी आजमाइश लाती हैं। ख़ास तौर पर बच्चे और बूढ़े अफराद इनसे बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं। सर्दियों में सबसे ज़्यादा तंग करने वाली जो अलामत है वो है जी खांसी। और ये बच्चों, बूढ़ों, मर्दों, औरतों, घर के हर फर्द को जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर करती है। ऐसी सूरत में बाज़ार में जो खांसी वाले शरबत इस्तेमाल होते हैं, मिलते हैं, उनको जितना भी इस्तेमाल किया जाए उनसे खांसी दूर नहीं होती। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, क्योंकि अंग्रेज़ी अद्वियात में खांसी के जो शरबत आते हैं उनमें ज़्यादातर अफ्यून का जुज़ इस्तेमाल किया जाता है, जो इस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है जी कि उससे सुकून मिलेगा, मरीज़ को नींद आएगी और उसकी खांसी रुक जाएगी। लेकिन चूँकि दूसरी तरफ जो मौसम होता है वो भी खुश्क होता है और जो अफ्यून का या उसके जुज़ का या उसके अल्कलाइड का जो मिजाज है वो भी खुश्की पैदा करता है, इसलिए वो सिर्फ इस्तेमाल करने से खांसी ज़्यादा तो होती है लेकिन ख़त्म नहीं होती। ऐसी सूरत में बहुत सारे अहबाब ने ये पूछा है जी कि कोई ऐसा चीज़ बता दें कि जो हम देसी तौर पर घर पर तैयार कर लें और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के लिए इस्तेमाल करें। तो उस मकसद के लिए हम ये एक सिरप का नुस्खा बता रहे हैं जो कि इस्तेमाल करने में बहुत ज़्यादा आसान है और इसके सारे अज्जा जो हैं वो फितरी तौर पर हमारे इर्द गिर्द मिल जाते हैं। दरख्त लगे होते हैं, थोड़ी सी जिद्दोजहद करें तो हमें मिल जाते हैं। ठीक है, तो चलते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं जी कि अज्जा क्या हैं। इसमें उनाब 100 ग्राम है, सपिस्ता यानी लसूड़ियाँ 100 ग्राम और इसमें सौंफ 100 ग्राम, मुलट्ठी 100 ग्राम है। ये 4 अज्जा हो गए। इसमें पानी हमें 2 किलो चाहिए और चीनी या फिर शहद ये भी 2 किलो चाहिए। चीनी या शहद में से कोई एक चीज़ आप ले सकते हैं। अगर शहद मिल जाए तो सोने पे सुहागा है, बहुत ज़्यादा बेहतर है। अगर शहद ना मिले या महंगा लगे तो फिर आप चीनी इस्तेमाल कर सकते हैं, गुड़ इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है जी। अब हम देखते हैं जी कि इसकी तैयारी का तरीका। उनाब, पिस्ता, सौंफ और मुलट्ठी को पानी से अच्छी तरह धो लें कि इनमें मिट्टी जो होती है वो निकल जाए। इनको धोने के बाद इनको 12 घंटे के लिए 2 किलो पानी में भिगो दें। 12 घंटे के बाद इन चीज़ों को लेकर आग पर चढ़ा दें और ये देखें कि 1 किलो पानी खुश्क हो जाए। जब 1 किलो पानी रह जाए तो इस मुरक्कब को आग से उतार लें और ठंडा होने दें। जब ये मुरक्कब ठंडा हो जाए तो अपने हाथ अच्छी तरह धोकर इसको, इन चीज़ों को अच्छी तरह मल लें। ठीक है, मलने के बाद इस मुरक्कब को छान लें। ठीक है, 2-3 दफ़ा कपड़े से छान लें, छिलनी से छान लें। ठीक है, तो पानी हासिल कर लें और ये मुरक्कब फेंक दें। ठीक है, अब ये जो इन अद्वियात का हामिल पानी आपको 1 किलो मिला है, इस 1 किलो पानी में आप चीनी 2 किलो मिला के शरबत तैयार कर लें। जब ये शरबत के क़वाम पर आए तो इसको उतार लें। ठीक है जी। अब इसको किसी साफ़ खुश्क बर्तन में महफूज कर लें। ये आपके घर भर के लिए खांसी का शरबत देसी तैयार है, आपका खुद 100% खालिस तैयार करता है। तो अब देखते हैं जी कि इसकी मिकदार खुराक क्या होगी। ठीक है जी, यानी 6 ग्राम जो है, यानी 2 चाय वाले चम्मच बड़े अफराद के लिए सुबह, दोपहर, शाम। 10 साल के बच्चे के लिए 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम। 5 से 1 साल तक के बच्चे के लिए आधी से 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम आपने इस्तेमाल करना है नीम गर्म पानी में मिलाकर। इसका मिजाज देखें तो आसाबी गुदी बनेगा, यानी तर गरम। ठीक है जी।
और देखें तो ये जो शरबत आपने तैयार किया है ये सिर्फ खांसी के लिए ही मुफीद नहीं है, बल्कि इसके और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। कौन कौन से फ़ायदे हैं? सबसे पहले तो ये खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, दमा, छाती का दर्द, नाक, कान, गले के अमराज, आवाज़ का बैठ जाना, गले के दर्द और सोजिश की वजह से होने वाला बुखार और दर्द, इसके अलावा कब्ज़ हो जाए या पेचिश हो जाए, इन सारे अमराज के लिए ये जो शरबत है बेअंतहा मुफीद है। छाती के दर्द के लिए, सांस की तंगी के लिए, दमा के लिए, कब्ज़ के लिए बहुत मुफीद शरबत है। बनाएं, इस्तेमाल करें और दुआओं में याद रखें।